छोटे प्लांट्स, उनको पानी दिया, वो बड़े ट्री बन गए। बर्ड्स आते हैं, वहाँ पे रेस्ट करते हैं, घर बनाते हैं। इंसान आते हैं, फल खाते हैं और पेट भरते हैं। वहाँ की ठंडी ठंडी छाँव के नीचे रेस्ट करते हैं। बच्चे प्ले करते हैं। लेकिन जब उनको काट दिया जाता है, अधमरा कर दिया जाता है, तो बच्चों के खेलने के लिए कोई जगह नहीं बचती। फिर क्या होता है, उनको फिर पानी दिया जाता है और वो बड़े ट्री फिर हो जाते हैं, जिंदा हो जाते हैं और बच्चे उनके नीचे बड़े आराम से खुशी खुशी खेलते हैं। सेव लाइफ, सेव प्लांट।